गाइस राइट नाउ आई एम बैक फ्रॉम द हॉस्पिटल। सो गाइस अब मैं हॉस्पिटल से आ चुका हूँ। तो बात ये थी कि डॉक्टर ने कहा मेरी रिपोर्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो इसलिए अब मुझे वैसे भी लग रहा है कि मैं थोड़ा ठीक हो गया हूँ। तो मैंने जो अपने सैंपल्स दिए थे उनकी जो रिपोर्ट है वो बिल्कुल क्लियर और साफ और ठीक है। तो मेरे मम्मी पापा को बहुत ज़्यादा टेंशन थी कि ये रोज़ बहुत ज़्यादा सुस्त रहता है, इसका काम करने का कोई मन नहीं करता। फिर भी करता था, पर अब ना मेरे मम्मी पापा को लगता था कि मेरे अंदर कोई एनर्जी ही नहीं है। बट अब धीरे धीरे मुझे ठीक लगने लग गया है, तो अब मैं तो ठीक हूँ। तो बहुत ज़्यादा चक्कर काट रही है हॉस्पिटल का और मैं नहीं जाना चाहता दोबारा हॉस्पिटल। गाइस स्टार्टिंग मुझे थोड़ा इंटरेस्ट था कि घूमूंगा, बट अब मैं रोज रोज जा के थक चुका हूँ। So this was my vlog. If you like this vlog, please like, share, subscribe my channel, and if not, so it's your choice. Thank you.